शहर हैदराबाद में दिलसुख नगर बम धमाकों के 9 साल मुकम्मिल हो गए हैं। आज ही के दिन हुए उन धमाकों में 17 अफराद हलाक और दीगर कई जख्मी हो गए थे। महलूकीन के खानदानों ने हुकूमत पर जोर दिया कि वो उनकी मदद करें। 21 फरवरी 2013 को हुए उन धमाकों में तकरीबन 130 अफराद जख्मी हो गए थे। पहला धमाका 7:15 बस स्टॉप के करीब हुआ था और दूसरा धमाका A1 मिर्ची सेंटर के करीब किया गया था। NIA ने 13 मार्च 2013 को इस मामले की जांच शुरू की थी और चरलापल्ली सेंट्रल जेल में खुसूसी अदालत कायम की गई थी। NIA ने 157 गवाहों के बयानात हासिल किए और 502 दस्तावेजात की जांच के बाद अदालत में रिपोर्ट पेश की थी। 7 नवंबर 2016 को अदालत में दलाइल मुकम्मिल हो गए। अदालत ने 5 अफराद के खिलाफ फैसला सुनाया था।